हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है आबिद एके एंड वेलकम टू टेक्सोर। देखिए, अगर आप अपने सैमसंग के फोन में कीबोर्ड को ओपन करते हैं तो यहां पर बहुत से लोगों को ये कीबोर्ड का आइकन नहीं दिखता है कि यहां से वो कोई दूसरे कीबोर्ड को ऑन कर पाए, दूसरे कीबोर्ड को चेंज कर पाए। अगर उन्हें कोई दूसरा कीबोर्ड ऑन करना है, चेंज करना है, तो ये ऑप्शन यहां पर कैसे लाएं? तो बहुत ही सिंपल तरीका है, चलिए यहां पर मैं आपको बता देता हूं। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपनी फोन की सेटिंग्स में चले जाएं। सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है और यहां पर आप देख पाएंगे जनरल मैनेजमेंट, इस पर क्लिक कर लें और इसके बाद यहां पर आप नीचे आए, आपको दिखाई देगा कीबोर्ड लिस्ट एंड डिफॉल्ट। आप चाहे तो ये ऊपर सर्च भी कर सकते हैं, अगर आपको नहीं मिलता है ये तो सेटिंग्स में सर्च भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस पर क्लिक करके ओपन कर लें। आपको यहां पर दिख जाएगा कीबोर्ड बटन ऑन नेविगेशन बार। अगर ये ऑफ होगा तो आपको वहां पर वो कीबोर्ड का ऑप्शन नहीं दिखाई देगा। मैं आपको दिखा देता हूं, ये देखिए अब ये ऑफ है तो यहां पर कोई भी कीबोर्ड का ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है। पर मैं इसे जैसे ही ऑन करूंगा तो यहां पर कीबोर्ड में अब देखिए कीबोर्ड का आइकन दिखाई दे रहा है। यहां से आप कोई भी कीबोर्ड चेंज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। बाय बाय।